अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसी नई नई वीडियो देखने के लिए अगर आपको ऐसी वीडियो और देखना पसंद है, मेरे चैनल पे अपलोड है, वहां जाके देख सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।